परम सम्मान योग गुरु रूप गुरु प्यारी गुरु संगत जी, पहला गुरु पातशाह नू सारी गुरसंगत नू महापुरशां नू नमस्कार है। बेनती करा बड़े प्रेम ना आओ सारी गुरसंगत, गुरु महाराज दे दर्शन दीदार करो, गुरु संगत दे विच शामिल हो जाइए। जिथे भी जगह मिलती है बैठन की कृपा करो, बहुत भारी गुरसंगतां दा इकट्ठ है। गुरु ग्रंथ साहिब जी महाराज दे सनमुख सजिए। अज आपां स्वामी संत दरबारा सिंह जी महाराज गुरु जी की 42वीं वर्षी के संत समागम विच सारिया गुरसंगतां एकत्र हैं। ये तकरीबन 7 महीने बाद दीवान सजे है। कुदरत दा जिहड़ा कादर आ मालक आ उहदा हुक्म है, सब नूं प्रभु की रजा विच रहना पैंदा है, उहदे हुक्म की पालना करनी पैंदी है। संसार के कई लोग कहिंदे हुंदे वी रब की करदा है, परमात्मा की करदा है, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜਿੱਦੇ ਮੈਂ ਕਰਿਆ ਉਹਦੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਟਿਕ ਜਾਓਗੇ। 7 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ, ਸਭ ਦੁਨੀਆ ਵੇਖ ਲਓ ਵੀ ਕੁਦਰਤ ਦਾ ਵਾਤਾਵਰਨ ਸਮਾਂ ਹੈ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨ ਸਭ ਜਗ੍ਹਾ ਸੁੱਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਰਹੇ। ਸਰਬੱਤ ਦੇ ਭਲੇ ਲਈ ਹਰ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਰਦਾਸਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਹਰ ਮਨੁੱਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਅੱਗੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਵੀ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ सारे संसार विच सुख शांति रवे। गुरु प्यारियो, अज गुरु जी की कृपा रहमत हो रही है, अपां दरबार धार्मिक नूरी दीवान का आनंद माण रहे हैं। इस भाग समय गुरु महाराज की बख्शिश है, जिहड़ा महापुरशां का अवतारी पुरशां का जीवन है, ये साढ़े भले लई हुंदा है। जिन्ना चिर संसार विच रहिंदे ऐ विचरदे ऐ, सानू वाहिगुरु परमात्मा परमेश्वर दे नाम नाल गुरु बाणी नाल जोड़दे ऐ, सच दे मार्ग ते तुरन दा दृढ़ निश्चा करवाउंदे ऐ। पर जदों शरीरक तौर ते और आत्मक तौर ते आप अडारी मार जांदे ऐ, पर साडे हिरदयां विच वास कर लैंदे ऐ, फिर भी उन्हां दीआं यादां दे नाल आपां बाणी नाल संगत दे नाल सिमरन नाल जुड़दे हैं। आओ सारी गुरसंगत दा तह दिलों धन्नवाद। महापुरशां ने सारी गुरसंगत नूं हथ जोड़ के महापुरशां नूं सिर झुका के गुरु जी अगे नमस्त हो के गुरु फतेह की सांझ पाउणे हैं। बोले ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਗੁਰੂ ਪਿਆਰਿਓ, ਸਮਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਸੀਮਤ ਰੱਖਣਾ ਹੈ। ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਲਿਖੇ ਹੋਏ ਸ਼ਬਦ ਦੋ ਤੁਹਾਡੇ ਭੇਟ ਕਰਨੇ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸਿੱਖ ਦਾ ਪ੍ਰੇਮ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਸੇਵਕ ਦੀ ਆਪਣੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਪ੍ਰਤੀ ਸ਼ਰਧਾ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਮਨ ਦੀ ਚਾਹਨਾ ਹੈ, ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਵਿੱਚ ਭੇਟ ਕਰੀ ਗਈ ਹੈ। ਮੈਂ ਸ਼ਬਦ ਸਵਾਮੀ ਦਰਬਾਰਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਕਲਮ ਤੋਂ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੀ ਅਰਪਣ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆ। ਲਿਖਿਆ ਵਾ, ਵੱਲ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਰਾਈ ਆਵੇ, ਵੱਲ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਰਾਈ ਆਵੇ, ਮੇਰੇ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਪੈਗਾਮ ਕਹਿ ਦੀ, ਮੇਰੀ ਤਰਫੋਂ ਹੁਸ਼ਨ ਦੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਦੁਆ ਸਲਾਮ ਕਹਿ ਦੀ, ਨੂਰੀ ਮਹਿਫਲਾਂ ਵਾਲੇ ਦੀ ਯਾਦ ਅੰਦਰ ਪਿਆ ਤੜਫਦਾ ਤੇਰਾ ਗੁਲਾਮ ਕਹਿ ਦੀ,
ਕਦੋਂ ਹੋਣਗੇ ਵਸਲ ਦਰਬਾਰ ਸਿੰਘਾ ਲੈਂਦਾ ਹਰ ਵੇਲੇ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਕਹਿ ਦੇਈ ਲੈਂਦਾ ਹਰ ਵੇਲੇ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਕਹਿ ਦੇਈ ਇਹ ਅਵਸਥਾ ਹੈ ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਦੀ ਇਹ ਹਰ ਹਿਰਦੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਗੁਰਸੰਗਤਾਂ ਦੀ ਅੰਦਰੂਨੀ ਭਾਵਨਾ ਹੈ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਆਰਫ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰਲੀ ਆਵਾਜ਼ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੁਨੇਹਾ ਦੇਈਦਾ ਗੁਰਮੁਖ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਕਿਹੋ ਜੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਗੁਰੂ ਦੇ ਦੁਆਰੇ 'ਤੇ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਫਿਰ ਸਿੱਖ ਹੀ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਪਿਆਰੇ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਮਾਲਕ ਵੱਲੀ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਵੀ ਇੱਕ ਸੁਨੇਹਾ ਦੇਈ ਜਾ ਕੇ ਉਸ ਮੇਰੇ ਮਾਲਕ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਹੁਸ਼ਨ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਿਆ ਮੇਰੀ ਤਰਫੋਂ ਹੁਸ਼ਨ ਦੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਹੁਸ਼ਨ ਆ ਨਾ ਪਿਆਰਿਓ ਇਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਨੂਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਨਾ ਭਗਤਾਂ ਨੇ ਵੀ ਅੱਬਲ ਅੱਲਾ ਨੂਰ ਅਪਾਇਆ ਕੁਦਰਤ ਕੇ ਸਭ ਬੰਦੇ ਏਕ ਨੂਰ ਤੇ ਸਭ ਜਗ ਉਪਜਿਆ ਕੌਣ ਭਲੈ ਕੋ ਮੰਦੇ ਇਹ ਉਸ ਹੁਸ਼ਨ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਸਭ ਵਿੱਚ ਵੱਸਦਾ ਵਾ ਹਰ ਜੀਵ ਪ੍ਰਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੀ ਜੋਤ ਹੈ ਜੇ ਗੁਰੂਆਂ ਨੇ ਫਰਮਾਨ ਕਰਿਆ ਮਨ ਤੂੰ ਜੋਤ ਸਰੂਪ ਹੈ ਆਪਣਾ ਮੂਲ ਪਛਾਣ ਹੇ ਜੀਵ ਉਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਨੂਰ ਦੀ ਜੋਤ ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਜਗਦੀ ਹੈ ਤੇਰਾ ਮੂਲ ਕੀ ਹੈ ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ ਇਹਦੀ ਪਹਿਚਾਣ ਕਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਵੀ ਹੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਭ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇਰਾ ਨੂਰ ਹੈ ਸਭ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇਰੀ ਜੋਤ ਹੈ ਮੈਂ ਉਸ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਸਭ ਨੂੰ ਦਾਤਾਂ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਦਾਤੇ ਅੱਗੇ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਦੁਆ ਸਲਾਮ ਕਹਿ ਦੀ ਨਾਲੇ ਮੇਰੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦੀ ਅਤੇ ਨਾਲੇ ਮੇਰੀ ਨਮਸਕਾਰ ਕਰਦੀ ਦੁਆ ਮੈਨੇ ਅਰਦਾਸ ਆ ਸਲਾਮ ਮੈਨੇ ਨਮਸਕਾਰ ਹੈ ਮੇਰੇ ਮਾਲਕ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਨਮਸਕਾਰ ਵੀ ਕਰੀ ਮੇਰੇ ਮਾਲਕ ਅੱਗੇ ਮੇਰੀ ਅਰਦਾਸ ਬੇਨਤੀ ਵੀ ਪਹੁੰਚਾ ਦੀ ਨੂਰੀ ਮਹਿਫਲਾਂ ਵਾਲੇ ਦੀ ਯਾਦ ਅੰਦਰ ਪਿਆਰੇ ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੂਰੀ ਮਹਿਫਲਾਂ ਨਾ ਜਿੱਥੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਨੂਰ ਦੀਆਂ ਵਿਚਾਰਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜਿੱਥੇ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਨਾਮ ਦੀ ਵਿਚਾਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਰੱਬ ਦੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਦੇ ਬਚਨ ਚੱਲਦੇ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਪਾ ਲਿਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੀਵਨ ਇਤਿਹਾਸ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਕਵੀਸ਼ਰੀ ਜੱਥੇ ਬੱਚੇ ਬੋਲ ਰਹੇ ਸੀ ਸਿੱਖ ਇਤਿਹਾਸ ਗੁਰੂ ਇਤਿਹਾਸ ਭਗਤਾਂ ਦੀ ਜੀਵਨੀ ਸੰਤਾਂ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਦਾ ਜੀਵਨ ਪਿਆਰੇ ਸਿੱਖਾਂ ਸੇਵਕਾਂ ਦੇ ਜੀਵਨ ਇਤਿਹਾਸ ਇਹ ਪਿਆਰਿਓ ਜਿੱਥੇ ਇਹੋ ਵਿਚਾਰਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਨੂਰੀ ਮਹਿਫਲ ਪਰਮਾਤਮਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਅਤੇ ਨਾਮ ਜਪਣ ਵਾਲਿਆਂ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਨੂਰੀ ਮਹਿਫਲ ਦੇ ਅਪਾਸ਼ਕ ਲੋਕ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਮਹਿਫਲਾਂ ਮਸਾਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਜਿਵੇਂ ਪਪੀਹੇ ਨੂੰ ਸਵੰਤੀ ਬੂੰਦ ਦੀ ਲੋੜ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੁਰਮੁਖ ਸਤਸੰਗ ਦਾ ਹੀ ਲੋੜ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਆ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤੜਫਦੇ ਨੇ ਨੂਰੀ ਮਹਿਫਲਾਂ ਵਾਲੇ ਦੀ ਯਾਦ ਅੰਦਰ ਰਹਿੰਦਾ ਤੜਫਦਾ ਤੇਰਾ ਗੁਲਾਮ ਕਹਿ ਦੀ ਪਿਆਰਿਓ ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਸ਼ਬਦ ਹੈ ਜਦੋਂ ਨਾ ਆਪਣਾ ਆਪ ਪੂਰਨ ਸਮਰਪਿਤ ਕਰ ਦਈਏ ਫਿਰ ਆਪਣਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ ਹੁਕਮ ਦੀ ਪਾਲਣਾ ਕਰਨੀ ਆਗਿਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ ਰਜਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣਾ ਇਹ ਗੁਲਾਮ ਬਣਾਏ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ ਗੇ ਬਣਿਆ ਜਾਂਦਾ ਜਿਹੜੇ ਰਾਜੇ ਲੋਕ ਆ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਗੁਲਾਮ ਕਰਦੇ ਆ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਭੂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਪਿਆਰੇ ਆ ਗੁਰਮੁਖ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅਧੀਨ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਗਿਆ ਦੀ ਪਾਲਣਾ ਕਰਦੇ ਆ ਕਦੋਂ ਹੋਣਗੇ ਵਸਲ ਦਰਬਾਰ ਸਿੰਘਾ ਲੈਂਦਾ ਹਰ ਵੇਲੇ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਕਹਿ ਦੀ ਵਸਲ ਸਨਮੁੱਖ ਦਰਸ਼ਨ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਦਰਸ਼ਨ ਪਿਆਰਿਓ ਚਾਰ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦਾ ਇੱਕ ਦਰਸ਼ਨ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਸਾਰੀ ਗੁਰਸੰਗਤ
दसा गुरुआ दी आत्मक जोत शब्द गुरु धन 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 श्री गुरु ग्रंथ साहिब महाराज सच्चे पातशाह गुरु जी दे सनमुख दर्शन करदे आ आपां गुरु दे दीदार कर रहे हैं ते साडे ते गुरु दी नज़र पै रही है ते दोनों दा महात्म किड्डा है। दर्शन देख जीवा गुर तेरा पूर्ण कर्म होवे प्रभ मेरा। दर्शन दा महात्म ते नाल नज़र दा महात्म। गुरु जी कहिंदे लख खुशियां पातशाहियां जे सतगुरु नज़र करै। दर्शन करन नाल भी बख्शिश मिलती है ते नज़र नाल भी बख्शिश मिलती है। एक शब्द होर शेर है उहदे विच दर्शाया है काफ करदा फिरे जग जात जीनों काफ करदा फिरे जग जात जीनों अखियों दतार भी वेख्या मैं नाले उस तो सुनी मैं अमर बाणी रज रज दीदार भी वेख्या मैं उस वर्गा किसे ते हुशन है नी भावे सारा संसार भी वेख्या मैं जिदे गाइए गुण जगजीत सिंह अखियों हो दतार भी वेख्या मैं अखी ओह दतार भी वेख्या मैं। गुरु प्यारियो परमात्मा दे दो रूप है एक गुरु बाणी दसदी है निर्गुण सरगुण दोनों पाई। परमात्मा एक तो निराकार है ओनू जे मिलना है दर्शन करने हैं फिर सरगुण गुरु दे दीदार होने चाहिए है। जिस तरह इस मात लोक दे विच निरंकार गुरु नानक पातशाह दा रूप धारण करके आया ते फिर गुरु नानक पातशाह ने निरंकार दा सानू स्वरूप वर्णन करिया दस्या भी परमात्मा दे जे दर्शन करने आ तां एहो जिहा वा ओ किवें जिवें आपां कहिंदे आ ना जे गुरुआं दा दस गुरु ने अपने दसा गुरुआ दी आत्मक जोत शब्द गुरु श्री गुरु ग्रंथ साहिब है। जे आपां भला दसवें गुरु प्रति किसे नू दसना होवे भी जे तू उन्हां नू जानना किहो जे है फिर आपां तां तो शुरू कर लांगे ना भी पातशाह दा इहो जिहा दस्तारा वा इस तरह पातशाह दी कलंगी है इहो जे उन्हां दे नेत्र ने इहो जे नैण नक्श ने इहो जिहा मशहरे आ महाराज दे इहो जिहा सतगुरुआं दा दाड़ा वा एहो जा महाराज का कद काठ है आ शरीर का आकार है इस तरह महाराज के हाथ के कृपाण होंगी है जी कृपा की पाण चढ़ी है इस तरह गुरु महाराज के गात्रे दे विच गात्रा पाया होया गल दे विच इस तरह का बड़ा सुंदर चोला वा इस तरह का महाराज का जोड़ा वा फिर जो आप वर्णन करांगे तो ओदा स्वरूप बन जूगा। इसे तरह धन गुरु नानक पातशाह निरंकार का स्वरूप मूल मंत्र दे विच वर्णन करते हैं परमात्मा परमेश्वर दे रब्बी गुणा ना। गुरु प्यारियो फिर जेडे गुरमुख लोग आ ना उस स्वरूप नू अपने हिरदे दे विच धार जा पहला कल्पना करनी पैंदी है काल्पनिक स्वरूप बनता काल्पनिक फोटो बनती है फिर एक ओरिजिनल स्वरूप होंदा जिहड़ा आमणे सामणे हो जिवें कैमरियां वाले सिंह ने ये जिहदे वल्ली किसे दे चेहरे वल्ली कर दें तां उहदा फोटो इहदे विच आ जांदा जां कोई मुसफर कलम दे नाल कलाकार फोटो बना दे। एक मालक दा स्वरूप बनाया परमेश्वर ने आपां नूं सब नूं बनाया वा ते इसे तरह गुरु प्यारे इक निराकार दा स्वरूप है हिरदे विच उह आप दर्शन दिंदा है जिहड़े उह दीदार आ ना जिन्हां ने उह करे आ फिर उन्हां ने अखां नाल उहदा दर्शन करिया काफ करदा फिरे जग जियाद जिहनूं अखीं उह दतार भी वेख्या मैं
नाले ओस तो सुनी मैं अमर बाणी राज राज दीदार भी वेख्या मैं। गुरु प्यारे हो जिहड़ा शब्द है ना गुरु मैं एक बार बेनती करी श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी महाराज की विचार चल रही सी बाणी प्रति। मैं संगत नूं बेनती करी भी जदों मैं छोटा सी ना सारे ही आपां जदों छोटे हुंदे आ निक्की उम्र हुंदी है उदों गुरद्वारा साहब आउने आ काहदे लई हर एक कहिंदा वी बाबे कोलों भोग लै के आउणा भाव कड़ा प्रसाद दी देखदा मन दे विच चा हुंदा वी उत्थों भोग लैणा इक वारी दो बारी तीन बारी पांच बारी चार बारी बच्चे प्रसाद जिन्ना चर रजदे नहीं ना भोग लई जांदे आ ते जे घरे पुछण कित्थों आया मैं भोग वाले बाबे कोलों आया ते जिहड़ा गुरु आ ना प्यारे ओह दसदा वी इह भोग वाला बाबा नहीं इह प्रसाद वाला बाबा वा कृपा वाला। ते मैनू स्वामी दरबारा सिंह जी महाराज स्वामी जोरा सिंह जी महाराज ने दसिया भी पुत्रा ये भोग वाला बाबा नहीं है प्रसाद वाला बाबा ये वो है परमेश्वर जो मांग है ठाकर अपने ते सोई सोई देवा। जेड़ा ये विचार दसदा है उनु गुरु कहिंदे आ ते गुरु दे दर्शन करने रब दे दर्शन है गुरु दे दीदार रब दे दीदार है। ते मैं स्वामी जी महाराज दे आपां सारिआं ने करे आ दर्शन इसलिए लिखिआ काफ करदा फिरे जग जाद जिहनूं अखी ओ दतार भी वेख्या मैं नाले उस तो सुनी मैं अमर बाणी रज रज दीदार भी वेख्या मैं। उस वर्गा किसे ते हुशन है नहीं भावें सारा संसार भी वेख्या मैं जिदे गाइए गुण जगजीत सिंघा अखी ओ अवतार भी वेख्या मैं। अज आपां स्वामी जी महाराज की पावन याद विच गुरु प्यारियो श्री गुरु ग्रंथ साहिब महाराज सच्चे पातशाह गुरु बाणी दे विच बख्शिशां करदे आ क्योंकि ये बाणी गुरु की है ये बाणी साडा गुरु है। गुरु बाणी का फरमान है बाणी गुरु गुरु है बाणी बिच बाणी अमृत सारे गुरु बाणी कह सेवक जन मान प्रतख गुरु निश तारे। ये बाणी गुरु दी है ये बाणी साडा गुरु है इहदे विच अमृत का सार है जिहदे नाल अमृत बनता ना प्यारियो वो सार आ इह इत्थों अमृत तैयार हुंदा इस अमृत दे नाल जीवन अमर हो जांदा मनुख अमर हो जांदा प्रभु दीआं प्राप्तियां कर लैंदा। गुरु बाणी कह गुरु अपनी बाणी दे नाल सानू कहिंदा जिहड़ा सेवक है प्यारा जन है वह मनदा निश्चा करके फिर तर जांदा एक एक शब्द नूं मनना है। गुरु प्यारियो पातशाह कहिंदे मन्ने की गत कही ना जाए जिहड़ा मन गया ना उहदी गत नहीं कही जा सकदी। किन्ना मन गया ये सागर है समुंदर है इहदे विचों जे एक किणका मात्र प्राप्त कर ले उहदी अवस्था नहीं दसी जा सकदी। गुरु कहिंदे किणका एक जिस जीव साबै ताकि महिमा गिणी नाव है उस मनुख की महिमा गिनती नहीं करी जा सकती भी वह किड्डी अवस्था का मालिक है दाता उन्हों किन्नियां दातां दे दिंदा भाव अतकथनी नहीं जे कहीए इंसान तो भगवान बन जाता जे वाहिगुरु दियां आ दातां प्राप्त कर ले ना इंसान तो भगवान एक रूप हो जाता ते हुंदा किवें है। आओ एक शब्द धन धन श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी महाराज की अलाही बाणी प्रेम प्यार ना सारी गुरसंगत ध्यान श्रद्धा प्रेम सहज सुनो गुरु ग्रंथ साहिब महाराज सच्चे पातशाह इउं फरमा रहे हैं।
सतनाम श्री वाहे गुरु साहेब जी राग गोंडा अष्टपदिया महला पंजवा घर दूजा एक ओंकार सत गुर प्रसाद कर नमस्कार पूरे गुरदेवा सफल मूरत सफल जाकी सेवा अंतर जमी पुरख बेदाता आठ पैर नाम रंग राता धन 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 साहब श्री गुरु ग्रंथ साहब जी महाराज की अलाही बाणी विच ए गौंड राग दा शब्द आ प्यारिओ अठ पद दे पंजवें पातशाह धन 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 साहब श्री गुरु अर्जन देव साहब महाराज कोट ब्रह्मंड के ठाकर इलाही जोत कुदरत करिश्मा ब्रह्म ज्ञान दे सूरज शांति दे सोमे दया दे सागर रहमतां दे दाते कुदरत दे कादर मालक धन धन साहब श्री गुरु नानक देव साहब महाराज गुरु जी का पंजवां स्वरूप पंजवें पातशाह धन धन श्री गुरु अर्जन देव साहब महाराज बाणी के बोहित गुरु नाम के जहाज गुरु शहीदां दे सरताज गुरु पंजवें पातशाह ये शब्द बख्शिश करते हैं ये दूसरे घर के गायन करना देखो राग केड़ा पद किन्ने है उनू गायन किवें करीदा क्योंकि वाहिगुरु की कीर्ति है ना कल युग में कीर्तन प्रधाना गुरमुख जपिए लाए ध्याना ये कीर्ति करनी लै फिर महाराज ने मंगलाचरण वाहेगुरु परमेश्वर जो मूल मंत्र दे विच जिहड़ा स्वरूप दस्या ना उहदा पूर्ण रूप एक ओंकार है मारे कहिंदे उस परमेश्वर की उस्ती उस्तति है मंगलाचरण विच की कहिंदे एक ओंकार सतगुर प्रसाद एक ओंकार सत बाकी सारा कुछ माया भी है सत केवल इको ही है परमेश्वर आ जो आपां नूं नजरी आउंदा वा जां जिहड़ी नज़र है जां जो तन है आ संसार है सारा माया भी है माया वा भुलेखा है सत वाहेगुरु है पर कहिंदे उहदी प्राप्ति किवें होवेगी गुर प्रसाद जिहड़ा गुरु है इह किरपा करदा है गुरु की कृपा ना गुरु दे प्रसाद ना गुरु की मेहर दे नाल उस प्रभु परमात्मा नू पा सकते हैं हुण प्यारे जे एक ओंकार दा आपां अर्थ विचार करन लग जाइए ना आ मेरा जीवन पता नहीं किन्ना है वैसे तो इहदी मन्याद तो गुरु ने दसी है भी हम आदमी हाँ एकदमी बस इन्नी इहदी मन्याद है पर वाहेगुरु ने समा सानू किन्ना दिता इहदा कोई अंदाजा नहीं ते मैं बेनती करदा भी जिन्ना क मैनू समा मिलिया वा मैं जे सारी जिंदगी मेरी बोली जावां ते एक ओंकार ते विचार नहीं खत्म हो सकदी गी बेअंत वाहेगुरु बेअंत परमेश्वर दे गुण ये सारी बाणी भी गुरुआं ने उहदी उस्तति दे विच ही लिखी है महाराज कहिंदे एक ओंकार सत गुर प्रसाद परमात्मा परमेश्वर दे जे गुण गाउणे आ गुरु की कृपा का प्रसाद प्राप्त कर
ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਕਰੇਗਾ ਕਿਵੇਂ ਇਹ ਦੱਸਿਆ ਮਾਰੀ ਕਹਿੰਦੇ ਕਰ ਨਮਸਕਾਰ ਪੂਰੇ ਗੁਰਦੇਵ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣੇ ਪੂਰਨ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਨਮਸਕਾਰ ਕਰ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰਿਓ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਅੱਗੇ ਨਿਮ ਕੇ ਨਮਸਕਾਰ ਕਰਨੀ ਹੈ ਮਸਤਕ ਲਾਉਣਾ ਨੱਕ ਰਗੜਨਾ ਭੁੱਲਾਂ ਵਖਸਾਉਣੀਆਂ ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਦਾਤਾਂ ਲੈਣੀਆਂ ਇਹ ਗੁਰੂ ਅੱਗੇ ਨਿਮ ਕੇ ਆਪਣਾ ਆਪ ਸਮਰਪਿਤ ਕਰਨਾ ਪਊਗਾ ਕਈ ਨਾ ਗੁਰਮੁਖ ਲੋਕ ਆ ਜਦੋਂ ਨਮਸਕਾਰ ਕਰਦੇ ਆ ਸੱਤ ਸੱਤ ਲਖੀਰਾਂ ਕੱਢ ਦਿੰਦੇ ਆ ਮੂਹਰੇ ਕਿਉਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਨ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਵੀ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਬਸ ਤੇਰੇ ਮੂਹਰੇ ਲਖੀਰਾਂ ਕੱਢੀਆਂ ਹੁਣ ਬਖਸ਼ ਲਾ ਅਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਸਿਰ ਤੇਰੇ ਮੁਬਾਰਕ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਰੱਖਤਾ ਪਿਆਰਿਓ ਗੁਰੂ ਦੇਵ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਆਪ ਸਮਰਪਿਤ ਕਰ ਦਈਏ ਜਿਹੜਾ ਪੂਰਨ ਗੁਰੂ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਆਪਣਾ ਆਪ ਸਮਰਪਿਤ ਕਰੀਏ ਪੂਰਨ ਗੁਰੂ ਦਾ ਫਿਰ ਵਰਣਨ ਵੀ ਕਰਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਸਫਲ ਮੂਰਤ ਸਫਲ ਜਾ ਕੀ ਸੇਵ ਮਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜਾ ਪੂਰਨ ਗੁਰੂ ਹੈ ਉਹਦਾ ਸਰੂਪ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਆ ਸਰੀਰ ਮੂਰਤੀ ਹੈ ਸਾਡੀ ਇਹ ਸਰੂਪ ਹੈ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਬਖਸ਼ਿਆ ਹੋਇਆ ਵਾ ਮਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸਫਲ ਹੈ ਜੀਵਨ ਸਫਲ ਕਿਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਹੈ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਗੁਣ ਗਾਉਣ ਵਾਲਾ ਨਾਮ ਜਪਣ ਵਾਲਾ ਉਹਦੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਸਫਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਸੇਵਣਾ ਯਾਦ ਕਰਨਾ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਹੋਣਾ ਗੁਰੂ ਦਾ ਬਚਨ ਮੰਨਣਾ ਦੱਸੇ ਹੋਏ ਕਰਮ ਕਰਨੇ ਪਿਆਰਿਓ ਉਹ ਗੁਰੂ ਆਪ ਧੰਨ ਹੈ ਉਸ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਗੁਰਮੁਖ ਧੰਨ ਨੇ ਅੰਤਰਜਾਮੀ ਪੁਰਖ ਵਿਧਾਤਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਭੂ ਹੈ ਨਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਅੰਤਰਜਾਮੀ ਇਹ ਨਾਮ ਹੈ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਸਵਾਮੀ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਨੌ ਮਨ ਮੰਤਰ ਹੋ ਗਏ ਇਹ ਨਾਂ ਰੱਖੇ ਨੂੰ ਨੌ ਮਨ ਮੰਤਰ ਇੱਕ ਯੁੱਗ ਫਿਰ ਚਾਰ ਹੈ ਚਾਰੇ ਯੁੱਗ ਚਾਰ ਵਾਰੀ ਵਰਤ ਜਾਣ ਤਾਂ ਇੱਕ ਚੌਂਪੜੀ ਬਣਦੀ ਹੈ ਬਹੱਤਰ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਉਹ ਬੀਤ ਜਾਣ ਤਾਂ ਇੱਕ ਮਨ ਮੰਤਰ ਬਣਦਾ ਨੌ ਮਨ ਮੰਤਰ ਹੋ ਗਏ ਜਦੋਂ ਦੇਵਤਿਆਂ ਨੇ ਭਗਵਾਨ ਦਾ ਨਾਮ ਅੰਤਰਜਾਮੀ ਰੱਖਿਆ ਸੀ ਵੀ ਤੂੰ ਅੰਦਰ ਦੀ ਜਾਣਨ ਵਾਲਾ ਵਾ ਤਾਂ ਇੱਥੋਂ ਲੁਕੋ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਰੱਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਅੰਤਰਜਾਮੀ ਪੁਰਖ ਵਿਦਾਤਾ ਸਾਰੀਆਂ ਵਿੱਦਿਆ ਸਭ ਗਿਆਨ ਸਾਰੀਆਂ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਦਾ ਦਾਤਾ ਮਾਲਕ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਸਿਮਰਨ ਕਰਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਆਠ ਪਹਿਰ ਨਾਮ ਰੰਗ ਰਾਤਾ ਮੈਂ ਉਸ ਗੁਰੂ ਦੇਵ ਨੂੰ ਵਾਰ ਵਾਰ ਨਮਸਕਾਰ ਕਰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੇ ਰੰਗ ਵਿੱਚ ਰੰਗਿਆ ਹੋਇਆ ਉਸ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਮੇਰੀ ਵਾਰ ਵਾਰ ਨਮਸਕਾਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਰੰਗ ਵਿੱਚ ਰੰਗਿਆ ਹੋਇਆ ਪਿਆਰਿਓ ਨਿਰੰਕਾਰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਹੈ ਤਾਂ ਪੰਜਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਜਾਪ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਗੁਰੂਆਂ ਦੀ ਉਸਤਤੀ ਕਰਕੇ ਦੱਸਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਆਦਿ ਗੁਰ ਏਨਮ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ ਆਦਿ ਗੁਰੂ ਉਹਨੂੰ ਨਮਸਕਾਰ ਆ ਜਿਹੜਾ ਨਿਰੰਕਾਰ ਹੈ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਜੁਗਾਦ ਗੁਰ ਇਹ ਨਮਸਕਾਰ ਏਨਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਯੁੱਗਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹਨੂੰ ਸ਼ਕਤੀਆਂ ਦੇ ਕੇ ਅਵਤਾਰੀ ਲੋਕ ਭੇਜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਨਮਸਕਾਰ ਹੈ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੇਵ ਇਹ ਨਮ ਹੈ ਸਤ ਜਿਹੜਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦਾ ਸਰੂਪ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੱਤ ਹੈ ਹੁਣ ਜੇ ਆਪਾਂ ਵਿਚਾਰ ਕਰੀਏ ਇਸ ਯੁੱਗ ਦੇ ਮਾਲਕ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਆਏ ਉਹ ਸਤਿਗੁਰੂ ਹੈ ਰਹਿੰਦੀ ਦੁਨੀਆਂ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਤਰਦੇ ਰਹਿਣਾ ਜਿੰਨਾ ਸੰਸਾਰ ਆ ਨਾ ਆਊਗਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਨਾਮ ਲੈ ਕੇ ਦੁਨੀਆਂ ਭਵ ਸਾਗਰ ਤੋਂ ਪਾਰ ਹੁੰਦੀ ਰਹੇਗੀ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰਦੇਵ ਏ ਨਮ ਹੈ ਪੂਰਨ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਰੂਪ ਹੈ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਮਸਕਾਰ ਹੈ ਹੁਣ ਆਹ ਗੁਰੂ ਰੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੰਗਿਆ ਵਾ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਇੱਕ ਸ਼ਬਦ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਰੰਗ ਵਿੱਚ ਰੰਗਿਆ ਵਾ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਹੋਵਾਂਗੇ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰਿਓ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੇ ਗੁਣਾਂ ਦਾ ਵਰਣਨ ਹੈ
प्रभु तो प्राप्ति करने लई सानू पातशाह समझाउंदे आ की कहंदे सुनो इउं कह रहे आ गुर गोबिंद गुरु गोपाल अपने दास को राखन हार रहाओ। आहा गुरु गोबिंद समर्थ गुरु पूर्ण शक्तिमान गुरु गोपाल पालना करने वाला जड़ा सारयां दी पालना करता वा उस प्रभु नू परमेश्वर नू नमस्कार है। उस गुरु तो प्राप्तियां होंदियां प्यारियो जड़ा गुरु वाहिगुरु परमात्मा परमेश्वर दे रंग विच रंगिया होया प्रभु दी कृपा है। मारे कहिंदे गोपाल परमात्मा ना सब दी पालना करन वाला उस प्रभु परमात्मा दा रूप कौन है गुरु। हुण गोबिंद शब्द दे बे फिर इहदे अर्थ ने बेअंत विचारा गोपाल पालना करन वाला मारे कहिंदे हे गुरमुखो ओ जिहड़ा प्रभु सब दी पालना करदा जिहड़ा गुरु साडे ते बख्शिश करदा है उस नूं हमेशा समर्पित हो जाइए। अपने दास को रखनहार अपने सेवक की रख्या करता है जिहड़ा गुरु है ना प्यारे आपदे सेवक की राखी करता है। बेअंत दृष्टांत ने बेअंत एक आप शब्द रल मिल के कहने नाले रचना पवित्र करो थोनू भी बहुत चिर हो गया संगत करे नू उधरे पए हैं क्योंकि जिहड़ा संगत करता वा उहदा मन जुड़िया हुंदा। देखो अज कितनी संतुष्टि खुशी हो रही है किस तरह वाहिगुरु परमात्मा कृपा करता वा जुगां जुगंतरां तो सारी गुरसंगत दास मेरे बजुर्ग वीर भरा नौजवान बच्चे माता बहन लड़कियां तीन हिस्सों में आपां शब्द कहांगे प्रेम ना रचना पवित्र करियो। पात रखदा आया दी जुगो जुग भगतां दी पात रखदा आया दी जुगो जुग भगतां दी पत रखदा आया दी जुगो जुग भगतां दी पत रखदा आया दी जुगो जुग भगतां दी प्रलाद प्यारा तार दिता प्रलाद प्यारा मिल गया ऐसा राम सहारा मिल गया ऐसा नाल तुम्हारे शान जुगो जुग भगतां दी नाल तुम्हारे शान जुगो जुग भगतां दी
गुरु प्यारियो जिहड़े वाहिगुरु दे सेवक ने बंदगी करदे आ समर्पित आ वाहिगुरु उन्हां दी रक्षा करदा उन्हां दी पत रखदा है पैज रखदा है पत रखदा है इत्थे विश्राम है। अगे गुरु पातशाह ने ना दृष्टांत इहदे विच बहुत ने शब्द विच इस दुनिया दे उत्ते बड़े बड़े लोग आउंदे आ पर जीवन दा हर एक मनुख दा कर्म है एक शुभ एक अशुभ एक चंगे कर्म लोग करते हैं एक लोग बुरे कर्म करते हैं ते दोनों दे पक्ष भी गुरु जी ने दसे वे है जिहड़ा प्रभु की शरण विच रहिंदा है उहदा जीवन कैसा ते जिहड़े प्रभु तो बेमुख हो जाते हैं उन्हों का जीवन कैसा क्योंकि गुरु बाणी जीवन जांच है जीवन का जीण का ढंग है यही साढ़े ही मंजिल है जिहड़े मनुख नू जीवन की जांच आउंदी है ना वो एक एक श्वास ना जिवें आपां अपने तन दे पैरां दे नाल एक एक कदम तुर के अपनी मंजिल वल नू वधदे हैं इस तरह गुरमुख एक एक श्वास नाल वाहेगुरु वल्ली नू वधदे आ एक एक श्वास नाल प्रभु तो नेड़े हुंदे जांदे आ ते जिहड़ा मनमुख है वह वाहेगुरु तो दूर तो हुंदा दूर तलिया जांदा इसलिए प्यारे ओ सानू समझाया भई गुरमुखो सिखो भगतो वाहेगुरु तो दूर नहीं प्रभु दे नेड़े जाना है। फिर कर्मां दी विधि दसी है कैसे कर्म है मनुख करदा उहदा जीवन की है आओ प्रेम ना सुनो पंजवें पातशाह इउं समझा रहे है पातशाह सा उमराओ पति आए दुष्ट अहंकारी मार पचाए नेंदक कै मुख कीनो रोगा जय जयकार करे सब लोगा। देखो प्यारियो संसार ते मारी कहिंदे पातशाह शाह उमराओ पति आए सब नूं बख्शिया मान धन दौलतां पदवियां रुतबे बख्शन वाला मालक सब ते उहदे आ कहिंदे एक लोग जीवन दे विच कर्म की करदे आ कहिंदे दुष्ट दुष्ट दा भाव है दूजे दे उत्ते दोष भी लाउणा दूजे दे उत्ते अत्याचार भी करना जिहनूं असीं जाणदे नहीं ना उहदे ते दोष लाउणा उहदे ते अत्याचार भी करना उहदे जीवन दे विच चंगे भले बंदे दे जीवन दे विच दोष भर देणे लोकां दे विच ऐसे शब्द बोलने उहदे जीवन का पक्ष ही बदल देणा है। मेरे कहिंदे हंकार हंकारी पुरश ने जिहड़े ये मैं आ ना जिहड़ी इहदे पक्ष बहुत ने ये मैं तो खड़ा छडाउणा भी बड़ा औखा वा ये जिहड़ा अंतरीव अपने आप दे विच अंदरली होमा ना मैं अंदरों है उत्तों कई वारी दिखावे दे विच तां बंदा निम्रता दिखा दिंदा अंदर होमा हुण होमा दे कादे नाल है शरीरक तौर ते भी कई लोग अपने हुशन ते अपने रंग रूप ते अपने तन ते माण कर जांदे आ मैं बहुत सोहणा मैं सुंदर हाँ हुण प्यारियो ये सुंदरता वाहिगुरु की बख्शी है ये किन्ना चिर है कोई पता नहीं। स्वामी जी महाराज ने एक काव्य विच लिखिया है कहिंदे कोई दीप मनुख सी वो अपने हुशन दे उत्ते बड़ा माण करदा ते गुरु दे चरण च चलिया गया गुरु उहनू कहिंदा भी भाई अपने कना रंग रूप ते अपने ए जीवन ते माण नहीं करीदा वो कहिंदा महाराज मैनू ये दिता वो कहिंदा फिर देण वाले दा धन्नवाद कर जिन्हें तेनों बख्शिश दिती है उहदा शुक्रिया कर तू तो अपने माण करदा है। वो फिर उन्हें एक साखी सुनाई साखी की सुनाई स्वामी जी महाराज ने एक काफ़ी लिखी है उहदे विच एक बंद पाया वा वो विचार स्वामी जी ने दसी सी वो कहिंदे विचार की वो
काफ़ी का बंद है भी जड़ा जोसफ होया ना एक हिस्सा सारी दुनिया को ले हुसन सी ते तीन हिस्से हुसन कले जूसफ को ले सी। एक दिन कहिंदे जूसफ ने अपना चेहरा ऐने विच शीशे विच देख लिया जो देखा तो घबरा गया भी मैं इन्ना सुंदर हाँ तो मन दे विच उहदे विचार आ गए भी जे मैं अपना हुसन बेचना होवे इहदा मुल कीमत की पऊगी। तो प्रभु जी फिर सुनते सी उह कहिंदे भी चल जे तेरा इरादा फिर तेरी कीमत पा दिंदे आ। फिर हुसन दा मुल की पिया कहिंदे जूसफ दे हुसन दा मुल पै गया कि एक अट्टी। जूसफ दा मुल अट्टी पिया दस तू की मुल पवावेगा हे जीव इन्ने सोहने का एको ही अट्टी सूत की मुल पिया ये ते होमा किहड़ी चीज़ दी है। इस तरह कई बंदे अपने धन ते माण करते हैं कोई कासे ते माण करते हैं जिहड़ा मनुख होमा दे नाल आ ना दुष्ट हंकारी मार बचाए। गुरु जी कहिंदे जे आपां अपने सहज शब्दां च कहीए हंकारिया सो मारिया जिहड़ा हंकार करदा ना मैं गुरु जी कहिंदे प्यारिओ ओह मार भी खांदा अपने आप नूं आपे ही नुकसान भी पहुंचाई जांदा। निंदक के मुख किन्नो रोग तीन रोग ने आदि व्याधि उपाधि आदि मुढ़ो रोग जिहड़े पंज विषय ने काम क्रोध लोभ मोह हंकार ये ज्यों साजना करी है संसार दी नाल ही इन्हां दी रचना रची गई है आदि रोग है। एक व्याध रोग है बुराई नाल एक उपाध उपाधि करनी है जिवें एक तन दा रोग है एक मन दा रोग आ एक आत्मक रोग आ। एक बीमारी शरीर नूं लगदी है एक बीमारी मन नूं लगदी है एक बीमारी आत्मा नूं लग जांदी है। शरीरक बीमारी दा दवा डॉक्टरां कोले है मन दी बीमारी दी दवाई महात्मा कोले है ते आत्मक रोग दी दवाई गुरु कोले है। ते जिवें महात्मा जिहड़े कीर्तन करदे ने ओह फिर धारना लाउंदे हुंदे आ कहिंदे सारिआं दुखां दी दारू ते इक्को तेरे नाम दी पुड़ी। हे वाहिगुरू जिहड़ा सिमरन करदा उहदा तन भी मन भी ते आत्मा भी शुद्ध हो जांदी है। वाहिगुरू दे नाम दे नाल प्यारिओ सारे रोग खत्म हो जांदे आ। जय जयकार करै सब लोग वाहिगुरू दे प्रेमियां दा वाहिगुरू दे प्यारियां दी जय जयकार संसार विच हुंदी है ते जिहड़े दुष्ट लोग है ओह दरकारे जांदे है अपने आप ही मारे जांदे है। इस तरह पातशाह आपां नूं दसदे है वी प्यारिओ चंगी संगत दे नाल चंगी रंगत चढ़ जांदी है चंगे लोकां दे विच बैठना उठण दे नाल चंगी सोभा हुंदी है। इस लई जैसा संग वैसा रंग गुरु दी प्यारी गुर संगत दे विच सजकण वाले लोकां दी जय जयकार संसार करदा। इस लई गुरु दी शरण विच आईए।